أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيه ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. غار میں پناہ لینے والے نوجوانوں کا واقعہ. کیا تم سمجھتے ہو کہ غار والوں اور رقیم یعنی اس کتبے جس میں ان نوجوانوں کے نام لکھے ہوئے تھے کا واقعہ ہماری بہت سی نشانیوں میں سے بہت تعجب خیز اور حیرت انگیز تھا؟ جب روم کی وثنیت پرست حکومت کے ظالمانہ دور میں چند نوجوانوں نے غار میں پناہ لی تھی اور یہ دعا کی تھی کہ اے ہمارے مالک ہمیں اپنی رحمت خاصہ سے نواز دے اور ہمارے معاملات درست فرما دے، تو ہم نے غار میں ان کے کانوں کی قوت سماعت کو سالہ سال کے لیے موقوف کر دیا تھا، یعنی ان پر گہری نیند طاری کر دی تھی. پھر 309 سال کے بعد انہیں اٹھا دیا تھا تاکہ دیکھیں کہ دو حلقوں میں سے کون ان کے ٹھہرنے کی مدت کا صحیح اندازہ لگا سکے گا. ہم ان کے واقعے کی حقیقت تمہارے سامنے پیش کر رہے ہیں. وہ نوجوان اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کی ہدایت میں اور اضافہ کیا اور ان کے دل اس وقت مضبوط کر دیے جب وہ حق کے لیے کھڑے ہوئے اور انہوں نے علل اعلان حکومت وقت کے خلاف موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا رب اور مالک وہی ہے جو آسمانوں اور زمین کا مالک ہے، ہم اس کے علاوہ ہرگز کسی دوسرے خدا کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ایسا کہنے کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم ظلم کر رہے ہیں، حد سے گزر رہے ہیں. یہ ہماری قوم کے لوگ اللہ کے علاوہ دوسروں کو خدا بنائے بیٹھے ہیں، ذرا ان کے بارے میں حجت و دلیل پیش کریں. اس سے بڑھ کر ناحق بات کرنے والا کون ہوگا جو اللہ پر افترا پردازی کرے؟ اور اللہ نے ان نوجوانوں کے دل میں یہ بات ڈالی کہ جب تم نے ان سے اور ان کے علاوہ ان کے خداؤں سے علیحدگی اختیار کر لی ہے تو غار میں پناہ لے لو، تمہارا رب اپنی رحمت کے دروازے تمہارے لیے کھول دے گا اور تمہارے معاملات آسانی سے حل فرما دے گا. اردن کے شہر عمان کے پاس ایک غار میں انہوں نے پناہ لی اور اللہ نے ان کی حفاظت کے حیرت انگیز انتظامات فرما دیے. یہ غار ایسا تھا کہ جب تم سورج کو طلوع ہوتے ہوئے دیکھتے تو یہ دیکھتے کہ دھوپ غار سے دائیں جانب کترا کر نکلتی ہے، اور جب سورج غروب ہوتا تو غار کے بائیں جانب سے دھوپ گزر جاتی ہے، اور وہ غار کی کشادہ جگہ میں تھے. یہ اللہ کی قدرت کی ایک نشانی تھی. اللہ جس کو ہدایت دے دے وہ ہدایت یافتہ ہے، اور جس کو بھٹکا دے اس کا تمہیں کوئی مددگار اور رہبر نہیں ملے گا. تم اگر انہیں دیکھتے تو تمہیں ایسا لگتا کہ وہ بیدار ہیں حالانکہ وہ سو رہے تھے، اور ہم انہیں دائیں بائیں کروٹے دیتے رہے، اور ان کا کتا جو حفاظت کے لیے ساتھ تھا غار کے باہر چبوترے پر ہاتھ پھیلائے ہوئے بیٹھا تھا. اگر تم جھانک کر دیکھتے تو خوف و دہشت کے مارے
ان سے فرار اختیار کرتے تھے. اور اسی طرح جس طرح ہم نے انہیں سلایا تھا انہیں اٹھا بھی دیا تاکہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے دریافت کریں کہ وہ غار میں کتنی مدت پڑے رہے. ان کے ایک ساتھی نے کہا کہ کتنی مدت سے ہم لوگ یہاں ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ گزرا ہوگا. پھر وہ بولے کہ تمہارا رب ہی صحیح جانتا ہے کہ تم کتنی مدت سے یہاں ہو. تو اپنے میں سے کسی کو چاندی کے سکے دے کر شہر بھیجو, وہ جا کر دیکھے کہ حلال اور پاکیزہ کھانے کی جو چیز ہو اس میں سے کچھ کھانے پینے کے لیے خرید لائے, اور بہت حکمت اور تدبیر سے یہ کام کرے, کسی کو بھی تمہارے بارے میں مطلع نہ کرے, کیونکہ انہیں اگر تمہارا پتہ چل گیا تو پتھر مار مار کر ہلاک کر دیں گے یا اپنے مذہب میں واپسی پر مجبور کریں گے, اور تب تم کسی حال میں کامیاب نہ ہو سکو گے. اور اس طرح ہم نے ان کا پتہ چلوا دیا, ان کا راز کھول دیا, تاکہ لوگوں کو یہ یقینی طور پر معلوم ہو جائے کہ وعدہ الہی برحق ہے اور قیامت ہونی ہے, اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں. بہرحال اس نوجوان کے باہر جانے اور سودا لانے اور قدیم ترین سکے کے استعمال اور اپنی انجانی حیات قضائی سے راز کھل گیا. وہ غار واپس آیا. اب اللہ تعالیٰ نے ان پر حقیقی موت طاری کر دی, لیکن شدہ شدہ خبر پھیل گئی اور غار کی تحقیق ہو گئی, تو لوگوں میں اس پر جھگڑا ہونے لگا, چونکہ حکومت اب انہی کے مذہب کی تھی اور سات سونے والوں 7 sleepers کے چرچے تھے, اور ان کی عقیدت میں لوگ دیوانے ہو رہے تھے کہ ان عظیم انسانوں کی کیسی یادگار تعمیر کی جائے. لوگوں کی رائے تھی کہ ان کے نام سے ایک یادگار عمارت تعمیر کی جائے. ان کا رب ان کے حال سے سب سے زیادہ واقف تھا. جن لوگوں کی بات غالب رہی ان کا فیصلہ یہ تھا کہ ہم ان کے قریب ایک مسجد بنائیں گے. آخر مسجد ہی تعمیر ہوئی. یہ لوگ حضرت عیسیٰ کے سچے مذہب پر تھے. آج بھی غار کے قریب وہ مسجد موجود ہے جس کی ہر دور میں ترمیم ہوتی رہی. بہت سے لوگ کہیں گے کہ وہ 3 تھے اور چوتھا کتا تھا, اور کچھ لوگ کہیں گے کہ وہ 5 تھے اور چھٹا کتا تھا. بن دیکھے اٹکل باتیں ہیں یہ. اور دیگر لوگ کہیں گے وہ 7 تھے اور 8واں کتا تھا. ان سے کہہ دیجئے کہ میرا رب ان کی تعداد کا صحیح علم رکھتا ہے اور بہت کم لوگ ان کے بارے میں جانتے ہیں, لہذا آپ ان کے بارے میں بحث و مباحثے میں نہ پڑیں, ظاہری طور پر بحث کے مسئلے کو ٹال دیں اور نہ ان کے بارے میں ان میں سے کسی سے کچھ دریافت کریں. اس زمانے کے اہل کتاب بے جا بحثوں میں الجھے ہوئے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان بحثوں میں الجھنے سے منع کر دیا گیا, اور کسی معاملے میں بغیر انشاء اللہ یعنی اگر اللہ چاہے کہ یہ نہ کہا کریں کہ کل میں اس کام کو کر دوں گا, اور جب بھی بھول جائیں تو متنبع ہوتے ہی اپنے رب کو یاد کریں اور کہیں کہ مجھے امید ہے کہ میرا مالک مجھے اس سے بہتر اور زیادہ درست بات کی رہنمائی عطا فرمائے گا. بہرحال وہ اپنے غار میں 309 سال رہے. کہہ دیجئے کہ ان کے ٹھہرنے کی مدت سے اللہ ہی زیادہ واقف ہے. وہ آسمانوں اور زمین کی تمام ڈھکی چھپی باتوں کو جانتا ہے. کیا کہنے اس کے دیکھنے کے اور اس کے سننے کے, اس کے علاوہ ان کا کوئی کارساز نہیں, اور وہ اپنی حکمرانی میں کسی کو شریک نہیں کرتا ہے. سورۃ الکہف کی یہ جو آیات کریمہ ابھی پڑھی گئی ہیں یہ آیت نمبر 10 سے شروع ہوتی ہیں اور آیت نمبر 26 پر ختم ہوتی ہیں, اور ان آیات سے پہلے جو آیات ابتدائی طور پر پڑھی گئی تھیں جو آیات کریمہ آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 8 تک ہیں, ان میں تو ایک تمہیدی بات ذکر فرمائی گئی تھی
जिसमें अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद का तस्करा किया था और कुरान पाक की हक्कानियत का तस्करा फरमाया गया था और ईसाइयत के बिगाड़ का जिक्र किया गया था कि उनके यहाँ तसलीस का अकीदा पैदा कर लिया गया और अल्लाह के साथ मुशरिकाना रवैया इख्तियार किया गया। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हिदायत दी गई थी कि आप पर जो भी अल्लाह की तरफ से किताब का हिस्सा नाजिल हो आप उसे लोगों तक पहुंचा दीजिए। आप पर असल जिम्मेदारी इसकी है कि बेकमोकास बात पहुंचा दें और आप इस दीन मतीन की तबलीग फरमाते रहें और जो हिदायत आपको दी गई है आप उनको पूरा करते रहें, ये असल जिम्मेदारी आपकी है। उसके बाद जो उनका मौक़िफ़ होगा उसके एतबार से अल्लाह ताला उनसे निमट लेगा। और ये बात भी सबको याद रखना चाहिए कि ये दुनिया अबदी नहीं है, ये फ़ानी है, एक सराय है, एक मुसाफिर खाना है, बड़ी अच्छी लगती है, बड़ी सजी धजी नज़र आती है और बड़े हुस्न व जमाल के मज़ाहिर हैं, लेकिन ये बात याद रखना कि इस दुनिया को फना लाहिक होना है। एक वक्त ऐसा आएगा कि इस दुनिया में कुछ बाकी नहीं रहेगा। अभी भी हम देखते हैं कि अल्लाह ताला जो छोटी छोटी अलामतें क़यामत की दिखाता है कि किसी शहर में जलजला आता है तो एक से खूबसूरत इमारत और चमकते हुए रोड और उम्दा किस्म की दुकानें और उनका बेतहाशा सामान और मकान के अंदर जो कुछ भी साजो सामान वो सब का सब ज़मीन में धंसा दिया जाता है। तो ये छोटी सी क़यामत तो दिखती है कि ये सारी सजावटें और ये जीनतें और माल व मनाल के मुजाहरे अल्लाह मियाँ के यहाँ कुछ नहीं, इनकी कोई हैसियत नहीं। आपका जी चाहता है कि अब ये मकान मेरा ता क़यामत रहे और अब मेरा वजूद भी बाकी रहे, लेकिन जब अल्लाह ने ये बता दिया कि दुनिया फ़ानी है तो फ़ानी है। अब उसके फना के मनाजिर कभी जलजले की शक्ल में, कभी तूफ़ान की शक्ल में, कभी कहीं सुनामी आ गई तो शहरों के सैकड़ों हज़ारों मकानात इस तरह से बहते हैं जैसे तिनके बहते हैं। एक ख़तरनाक सुनामी जो आई थी इंडोनेशिया से, जिसका आगाज़ हुआ था और उसने इंडोनेशिया के बाद मग़रिब के रुख पर कितने मुल्कों को नुकसान पहुंचाया और हिंदुस्तान का जो जनूबी इलाका है वहाँ पर कैसी तोड़फोड़ मची और फिर हिंदुस्तान को पार करते हुए वो सुनामी अफ्रीका से टकराई। हज़ारों मील का फासला है लेकिन वो इतना ख़तरनाक तूफ़ान था समंदर का, और उस तूफ़ान ने ऐसी तबाही मचाई कि बस उन लोगों की तो क़यामत आ ही गई जो इस इलाके में थे। तो किसी वक्त पूरी दुनिया की क़यामत आएगी, इसे याद रखना चाहिए। जहाँ तक ताल्लुक़ है अस्हाबे कहफ का, जिनके बारे में यहूदियों ने मक्के मुकर्रमा के कुछ मुशरिकों को एक पट्टी पढ़ाई और ये कहा कि तुम सवाल करना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ये बताइए कि गार वाले कौन थे, और इसी तरह उनसे ये भी सवाल करना कि मूसा और खजिर का वाक़या क्या है, और ये भी पूछना कि ज़ुल्करनैन के बारे में आप क्या जानते हैं। ये तीन बड़े बड़े सवालात थे। अब इन तीन सवालात के जवाबात का नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतज़ार था, लेकिन आपको ये एहसास हुआ कि अभी ये सवालात हुए हैं और कल तक अल्लाह की तरफ से वही आ जाएगी, अल्लाह की तरफ से जवाब में ताखीर नहीं होगी, इसलिए आपने एतमाद में कह दिया कल बताऊंगा। इसी सूरे में वाक़ियात बताने के साथ साथ अल्लाह ने फरमाया वला तकूलन लिशैइन इन्नी फाइलुन ज़ालिका गदन इल्ला अन यशा अल्लाह, मत कहिएगा कभी भी किसी चीज़ के बारे में कि कल इसको करूँगा जब तक इंशा अल्लाह न कह लीजिए। अब क्योंकि कल की बात आपने की थी इसलिए कल का जिक्र आया, एक घंटे के बाद भी किसी चीज़ के बारे में, पाँच मिनट के बाद भी किसी चीज़ के बारे में मत कहिए कि पाँच मिनट बाद करूँगा जब तक इंशाअल्लाह न कहिए।
क्योंकि बग़ैर अल्लाह की मशीयत के आप हिल नहीं सकते, खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता। हो सकता है बैठे हो, अब उठना चाहे तो उठ ना पाए, फालिज गिर गया। इसलिए दावे के साथ कौन कुछ कह सकता है। आराम से बैठे थे, हट्टे कट्टे थे, अचानक मलकुल मौत आ गए और जान कब्ज कर ली। तो कैसे कोई कह सकता है कि मैं अगले लम्हे में ऐसा करूंगा, अपने बलबूते पे नहीं कह सकता। तो जब उसे अल्लाह की कुदरत और अल्लाह के इख्तियार को सामने रखते हुए बात करना है तो उसे इंशा अल्लाह कहना चाहिए। अगर अल्लाह चाहेगा मैं फला काम करूंगा, अगर अल्लाह चाहेगा मैं ऐसा करूंगा, अगर अल्लाह चाहेगा। ये है ईमान की तज़कीर। और जो हमको अल्लाह की तरफ से दीन अता फरमाया गया है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर अमल करके बताया है, यह ऐसा दीन है जिसमें खड़े बैठे लेटे हर वक्त अल्लाह की याद करनी। इस दीन की यही रूह है, यही जान है, यही ताकत है, यही बैटरी है, यही करंट है। इसलिए अल्लाह ताला ने अक्लमंदों और दानिशमंदों का तज़किरा करते हुए फरमाया कि यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबे। दानिश्वर वो है अल्लाह के नज़दीक, अल्लाह के नज़दीक दानिश्वर लोग वो हैं जो खड़े और बैठे और लेटे अल्लाह का जिक्र करते रहे। ये मोमिन की पहचान है। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर में दाखिले की दुआ और खारजे की दुआ और मस्जिद आने की दुआ और मस्जिद से निकलने की दुआ और सोने की दुआ और सोने से जागने की दुआ और खाना खाने की और खाने से फरागत की और पानी पीने की हर चीज़ में ये पहलू शामिल कर दिया। अल्लाह की तारीफ़ है जिसने मुझे पिलाए, अल्लाह की तारीफ़ है जिसने मुझे खिलाए, अल्लाह की तारीफ़ है जिसने मुझे सुलाए, अल्लाह की तारीफ़ है जिसने मुझे उठाया। हर वक्त के हर अमल के साथ अल्लाह की तारीफ को दाखिल कर दिया गया कि जिक्र से बंदे का कोई वक्त कोई अमल खाली न रहे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही का सिलसिला शुरू हुआ तो तसलसल के साथ अल्लाह ताला ने तीनों सवालात के जवाबात दे दिए। और पहला सवाल के गार वाले कौन थे, क्या किस्सा था। अब ये एक ऐसा मौजू है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी हदीस में इसकी तफसील मौजूद नहीं है, बस कुरान की आयतें। ये कुरान पाक की जो आयतें हैं, इन आयात में जो वाकया बयान किया गया और जब मैंने आयतों का तर्जमा आपके सामने पढ़ा तो जो मालूमात आपको हासिल हुई, ये मालूमात अल्लाह ताला ने अपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनायत फरमाई और आपके ज़रिए से आपके सहाबा को ये मालूमात अता की गई और मज़ीद फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और क्या क्या मालूमात दी गई। बहरहाल हमारे पास रिवायात की शक्ल में वो मालूमात नहीं पहुंची कि जिनकी बुनियाद पर हम तारीख़ी तहकीक कर सकें। अब ये काम मुफस्सरीन का था, सहाबा के मुफस्सरीन, ताबईन के मुफस्सरीन, तबे ताबईन के मुफस्सरीन। और आम तौर पर तफसीर में इमाम इबन जरीर तबरी बाबा आदम की हैसियत रखते हैं। जितनी भी तफसीरात सहाबा की थी, ताबीन की थी, तबे ताबीन की थी, सब इमाम इबन जरीर तबरी ने समेट ली। और वाकया यह है कि तफसीर का इंसाइक्लोपीडिया तैयार कर दिया। वो एक ऐसे मर्जे की हैसियत रखते हैं कि जितने भी मुफस्सरीन बाद में पैदा हुए वो इबन जरीर को क्रॉस करके जा नहीं सकते। उन्हें इबन जरीर तबरी की शागिर्दी इख्तियार करनी है। और जो रिवायतें हैं ख़ास तौर पर इस तरह के जो मौजूआत हैं जिनका जिक्र तौरात में आया या तलमूद में आया या इंजीलों में आया, उनसे मुतालिक हमारे यहाँ इसराइली रिवायतें हैं, यानी बनी इसराइल से जो रिवायतें मुंतकिल हुई, चूँकि मुतअद्दिद यहूदी और मुतअद्दिद ईसाई मुसलमान हुए और जब ये मुसलमान हुए तो अपने अपनी किताबों की जो रिवायतें हैं और अपने यहाँ के जो किस्से हैं वो मुसलमानों को बताने लगे।
جن میں سب سے زیادہ نمایاں نام ہے حضرت کعب الاحبار کا, جو تابعی ہیں. لیکن تابعی ہونے کے باوجود کیونکہ وہ ایک ایسی ثقافت کے مالک تھے جس کا تعلق ببلیکل لٹریچر سے تھا, وہ تورات سے واقف تھے, وہ انجیل سے واقف تھے, اور جو اس سلسلے کی تاریخی روایات ہیں ان کے بڑے ماہر تھے. تو وہ صحابہ کرام کے سامنے روایتیں بیان کرتے تھے, ابو ہریرہ کو روایت سنا رہے ہیں, کبھی ابن عباس کو روایت سنا رہے ہیں, اور کبھی کسی کو روایتیں سنا رہے ہیں. تو اب ہوا یہ کہ ان سے جو روایتیں ان حضرات صحابہ کو ملیں وہ منتقل ہوئیں تابعین کی طرف, اور پھر تبع تابعین کی طرف. اور پھر ایک جو غلط کام ہوا وہ یہ کہ ان روایتوں کو بعد کے راویوں نے, جن میں کمزور راوی بھی تھے اور ایسے راوی بھی تھے جو غلط بیانی کرتے تھے, انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر دیا. یہ خطرناک کام ہوا کہ جو روایتیں اسرائیلی تھیں, بنی اسرائیل سے آئی تھیں, وہ بس انہی کی طرف منسوب کرنی چاہیے تھی. لیکن یہ ایک عمل ہوا سکہ چلانے کے لیے. بہت سے افراد تھے جنہوں نے روایتیں گڑھی, اور بہت سے وہ افراد تھے جنہوں نے اس طرح کی روایتوں کے ساتھ سندیں لگا دیں ایسی کہ یہ سمجھا جائے کہ یہ بات نبی سے منقول ہے. اس کا خطرناک نقصان یہ ہوا کہ ہماری تفسیر کی کتابیں اسرائیلی روایات سے بھر گئیں, اور ان اسرائیلی روایات کو یہ سمجھ لیا گیا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثیں ہیں. تو یہاں پر بھی یہ عمل ہوا ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ غار والوں کے بارے میں جو روایتیں ہیں امام طبری نے ذکر کی ہیں اور متعدد مفسرین نے ذکر کی ہیں, تحقیق جب کی گئی, ببلیکل لٹریچر کی تحقیق کی گئی, اور خاص طور پر جو کرسچینٹی کا دور رہا ہے اس کے مختلف ادوار اور مرحلے رہے ہیں, ان کا جن لوگوں نے جائزہ لیا, اور خاص طور پر یہ سات نوجوان جو بڑی تاریخ رکھتے ہیں, جب ان کے حالات کا جائزہ لیا گیا تو معلومات ان روایات سے متفق ملیں جو تفسیر میں ہیں. تفسیری روایات اور یہ روایات جو زیادہ تحقیقی ہیں, دونوں کے درمیان ایک طرح کا اتفاق ملا. ایک بات یہ تو عیسائیوں کے ہاں چلی آ رہی ہے کہ وہ سیون سلیپرز کا ایک عنوان ہے ان کے ہاں, سات سونے والے. یعنی یہ ایک بڑا حیرت انگیز واقعہ عیسائی تاریخ کا ہے, اس لیے عیسائیوں نے اس کو یاد رکھا ہے. اور یہ ایک مسئلہ کہ یہ لوگ کہاں کے رہنے والے تھے, تو قرآن پاک میں جب یہ بات فرمائی گئی کہ وہ کہف والے اور رقیم والے, تو بہت سے حضرات یہ سمجھنے پر مجبور ہوئے کہ رقیم جگہ کا نام. مولانا ابوالکلام آزاد بھی انہی لوگوں میں ہیں جنہوں نے یہ بات کہی کہ رقیم سے جگہ کا نام مراد ہے. اور پھر یہ کہا کہ بحر احمر کی جو مشرقی آبنائے ہے جہاں پر ایلہ اور عقبہ کی بندرگاہ ہے, اسی کے پاس یہ جگہ ہے, اور اسی کو بطرا کہتے ہیں, پیٹرا عربی میں بطرا. یہ تحقیق مولانا ابوالکلام آزاد نے کی, اور پھر اسی تحقیق کو مولانا سید سلیمان ندوی نے اختیار کیا, اور یہی تحقیق پھر انبیاء کے واقعات میں مولانا حفظ الرحمن سیوہاروی صاحب نے بھی اختیار کر لی. لیکن بعد کے دور میں مولانا مودودی اور مولانا امین احسن اصلاحی اور دیگر حضرات نے جو تحقیقات کی, اور وہ تحقیقات زیادہ راجے ہیں اور تاریخی اعتبار سے, جغرافیائی اعتبار سے زیادہ طاقتور ہیں, لائق ترجیح ہیں, ان سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ رقیم جگہ کا نام نہیں ہے. رقیم نام کی کوئی اور جگہ ہو سو ہو, لیکن یہاں پر رقیم سے مراد وہ کتبہ ہے جس میں نام تھے ساتوں نوجوانوں کے,
तो जब ईसाई हुकूमत ने यह तय किया कि हमको एक इबादतगाह यहाँ पर बनानी है और इसको यादगार बनाना है, तो एक लोहे की तख्ती में या पीतल की एक तख्ती में उनके नाम कंदा किए गए, उनका तारुफ कराया गया, उनका वाकया मुख्तसर लिखा गया और फिर वो उस गार के दहाने पर लगा दिया गया। तो इन असहाबल कहफी वर रकीमी, जब ये फरमाया गया तो उसका मतलब गार वाले और उस कतबे वाले जो कतबा गार पर लगा था, तो इसको तरजीह दी गई कि उससे मुराद कतबा है। और बाकी बाइबल की किताब यशू में एक जगह का जिक्र है रकम या राकिम, और इसी बुनियाद पर मौलाना अबुल कलाम को ये धोखा लगा कि वो ये समझे कि इस जगह की तरफ उनकी निस्बत है, लेकिन पेट्रा और ये जगह जो बयान की गई दोनों में बड़ा फासला है। उन्होंने राकिम जगह को और पेट्रा जगह को एक ही करार दे दिया, तो ये बात तहकीक के एतबार से दुरुस्त नहीं है। और जहाँ तक ताल्लुक़ है कि ये किस शहर का वाक़या है, तो आम तौर पर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ये शहर एफिसस, इसको एफिसस EPHESUS, इसको आम तौर पर जो मुफस्सिरीन लिखते हैं वो अफसूस लिखते हैं, लेकिन वो असल में एफिसस है। कहा जाता है कि ये शहर तुर्की में, यानी बाद के दौर में वो तुर्की में आ गया, लेकिन असलन ये शहर जो था ये इज़मीर, जो शहर अब तुर्की का एक शहर है और उसी को समरना भी कहते हैं, उससे तकरीबन 46 मील के फासले पर और समंदर से उसका 6 मील का फासला है, और ये वो इलाका है जिसको माइनर एशिया कहते हैं, एशियाई कोचक, इसको माइनर एशिया ज्योग्राफी में कहा जाता है। तो ये शहर एफिसस जो है, कहा जाता है कि ये वो दारुल खिलाफत था, कैपिटल था रोमन एम्पायर का, उस दौर में रोमन एम्पायर का ये वो कैपिटल था, जहाँ एक दौर में एक ऐसा बादशाह मुसल्लत हुआ, ऐसा बुतपरस्त, ऐसा मुशरिक और काफिर कट्टर किस्म का, ईसाइयों का दुश्मन, कि जिसने ईसाइयों को मजबूर किया शिर्क पर और बहुत सों को जेलों में डाल दिया, बहुत सों को मजबूर करके मुशरिक बनाया, बहुत सों को आग में फेंक दिया जिन्होंने बात कबूल नहीं की। ये वो दौर है और ये बेइंतहा ख़तरनाक दौर है। इस दौर के बारे में जो बातें आमतौर पर जिक्र की गई हैं कि ये वो दौर है जो एक रूमी बादशाह डेकियस का है, हमारे यहाँ तफसीरों में डेकियानूस या डेकियस उसको लिखा गया है, और इंग्लिश में जो उसका नाम जिक्र किया गया है DECIUS, इसको भी बहुत से लोगों ने डेसियस पढ़ लिया है, यानी सी को एस पढ़ लिया है, हालांकि सी एस के माने के मफहूम में नहीं है, बल्कि यह है डेकियस, और यही डेकियस है जो अरबी में मुफस्सरीन किया डेकियस या डेकियानूस, इस तरह से मुतारफ हुआ, और 251 ईस्वी में उसकी मौत हुई थी उस बादशाह की, और बड़ा जालिम बादशाह था और ईसाइयों पर उसने बेतहाशा मजालिम किए, कितनों को मरवा दिया, सूली पर लटकवा दिया, और बड़ी सख्त सजाएं वो दिया करता था। ये उस दौर में 7 नौजवान थे जिनका आपस में बड़ा ताल्लुक था, बड़े मजबूत ईसाई थे और ईसाइत की तबलीग करते थे और ईसाइत के जलसों में जाते थे, और जो पोप और पादरी थे उनसे इनकी मुलाकातें थी और रबते थे। इन्होंने ये तय कर लिया कि हम किसी हाल में बादशाह के दबाव में नहीं आएंगे, और हम साफ ऐलान कर देंगे कि हम अपनी तौहीद को छोड़ नहीं सकते, ईसा मसीह अल्लाह के रसूल थे और वो अल्लाह के बंदे थे, ये अकीदा था इन ईसाइयों का। इस दौर के ये ईसाई थे कि जिस दौर में तसलीस गालिब नहीं आई थी, और क्योंकि
قرآن پاک میں ان عیسائیوں کا بھی تذکرہ ہے کہ جو سچے عقیدے پر تھے، اور احادیث میں خاص طور پر وضاحت ہوتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 7 میں صلح حدیبیہ کے بعد جو رومن امپائر کے امپرر کو خط لکھا، اور اس کا نام تھا ہیرکلیس، اس کو جو خط لکھا اس میں یہ بات لکھی کہ تم اسلام لے آؤ تو تمہیں سلامتی ملے گی اور تمہاری حفاظت ہوگی، اور اسلام نہیں لاؤ گے تو تم پر اللہ کا تو جو عذاب آئے گا سو آئے گا، اور جتنے عریسی ہیں ان کا بھی عذاب تم پر ہوگا. تو اب ہمارے بہت سے محدثین پریشان کہ یہ عریسی کیا ہے. اصل میں یہاں پر بھی جو صحیح معنی میں تحقیق ہوئی ہے وہ یہ کہ حضرت آریوس تھے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والوں میں 3rd صدی میں بڑے نیک اللہ والے اولیاء اللہ میں ان کا شمار، مصلحین میں، اور صحیح عقیدے پر قائم تھے حضرت آریوس، ان کو ماننے والے آریوسی کہلائے، کسی نے عریسی کہہ دیا. تو یہ وہ لوگ ہیں جو مضبوطی کے ساتھ اس عقیدے پر قائم تھے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے رسول تھے اور اللہ کے بندے تھے. وہ یہ نہیں مانتے تھے کہ نعوذ باللہ وہ اللہ کے بیٹے تھے یا وہ بھی خدا کی خدائی میں شریک تھے، وہ اس کے قائل نہیں تھے. اور یہ خوش قسمتی کی بات تھی کہ رومن امپائر کا امپرر ہیراکلیوس بھی آریوسی تھا، جیسے حبشے کا جو حاکم تھا نجاشی وہ بھی آریوسی تھا. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خط سے یہ بھی متاثر ہوا، اور نبی پاک علیہ السلام کے خط سے وہ بھی متاثر ہوا، اور مصر میں جو حاکم تھا جس کو مقوقس کہتے تھے وہ بھی آریوسی تھا. یہ ایک بڑی اچھی فضا تھی کہ اسلام ان کے درمیان پھیلنا آسان تھا، اس لیے کہ وہ اس عقیدے کو مانتے تھے کہ اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے اور حضرت عیسیٰ اللہ کے رسول تھے اور بندے تھے. اس لیے جب حضرت جعفر نے نجاشی کے دربار میں سورہ مریم پڑھی ہے تو سما بن گیا اور ہچکیاں بن گئیں. بادشاہ کا حال یہ تھا کہ روتے روتے داڑھی تر ہو گئی، اور یہی حال اس وقت وہاں جو پادری صاحبان بیٹھے تھے اور مجلس کے حاضر باش تھے، سب پر گریے کی کیفیت طاری ہوئی. اس سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ اس زمانے میں وہاں پر عربی زبان بولی جا رہی تھی، سمجھی جا رہی تھی، اس لیے قرآن جب پڑھا گیا تو بے ساختہ انہوں نے قرآن پاک سمجھا اور اس سے متاثر ہوئے. ان 7 نوجوانوں نے یہ طے کیا، ان کو بادشاہ کے دربار میں ایک موقع پر طلب کیا گیا اور ان سے کہا گیا کہ معلوم ہوا ہے کہ تمہارے عقیدے غلط ہیں، حکومت کے خلاف ہیں، تم حکومت کے خلاف باتیں کرتے ہو. وہ تو انہوں نے صاف یہ کہہ دیا کھل کر پوری قوت کے ساتھ، ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں، ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرا سکتے، ہم اگر ایسا کریں تو اس کا مطلب ہے کہ خود ہم اپنے پیروں پر کلہاڑی مار رہے ہیں، ہم اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں، اس لیے بہرحال ہم اس معاملے میں مجبور ہیں، ہمیں رخصت دی جائے، موقع دیا جائے، ہم پھر ذاتی مت کی جائے، اور ہم فیصلہ کن بات یہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ لن ندعو من دونہ الہا، اللہ کے علاوہ کسی کو بھی ہم خدا نہیں مانیں گے. کیونکہ اگر ہم ایسا کہہ دیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پھر خود ہم اپنے لیے جہنم تیار کر رہے ہیں. بس بادشاہ نے اس وقت یہ کہا کہ ایک دن کی مہلت تمہیں دی جا رہی ہے، پھر سوچ لو، پھر غور کر لو، اپنی جان تباہ کرنے پر مصر مت رہو، تم جانتے ہو کہ تمہیں مار دیا جائے گا، ایک دن میں سدھرنا ہے تو سدھر جاؤ. یہ جو ان کو مہلت ملی ایک دن کی، اور ان کی طرف سے یہ فیصلہ تھا کہ ہمیں حکومت کے دباؤ میں تو آنا نہیں، اب اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں ایک بات ڈالی، ان کے دل میں اللہ کی طرف سے الہام ہوا، اور وہ الہام یہ ہوا کہ تم لوگ شہر سے نکل جاؤ اور دور دراز ایک پہاڑ کے اندر ایک غار ہے، تم وہاں جا کر پناہ اختیار کر لو. تو یہ الہامی عمل تھا، اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نبیوں پر وحی نازل فرماتا ہے اور اپنے نیک اور صالح بندوں کو الہام سے نوازتا ہے. اور پھر اسی طرح یہ بات بھی یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے سلسلے میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ جب انہوں نے یہ کہہ دیا، طے کر لیا کہ ہم ہدایت پر قائم رہیں گے اور اپنے ایمان کو نہیں چھوڑیں گے،
तो अल्लाह कहता है रबतना अला कुलूबिहिम, हमने उनके दिल मजबूत कर दिए। यानी हर आदमी का दिल मजबूत नहीं होता है, अच्छे अच्छे पत्ता खड़का दिल धड़का ये हालत होती है, खौफ और दहशत तारी हो जाती है ज़रा सी बात में। लेकिन मजबूत दिल हो तो, अब मजबूत दिल का मतलब ये नहीं कि पठान का दिल होगा तभी मजबूत होगा, बल्कि ईमान की वजह से जो मजबूती आता होती है ये ऐसी मजबूती होती है कि न कोड़ों से डरती है, न जेलों से डरती है, न सूली के फंदों से डरती है और न लालच में आती है। ये सबसे ताकतवर मजबूती होती है जिसकी कोई मिसाल नहीं होती है। और अल्लाह ने फरमाया ज़िदनाहुम हुदा, हमने उनकी हिदायत में भी इजाफा कर दिया। तो आदमी जब हदीस में फरमाया गया चलता है, तुम एक कदम चलोगे हम दो कदम चलेंगे, तुम धीमे चलोगे हम लपक के ले लेंगे, ये एक मजाजी ताबीर है। यानी अल्लाह का ये फरमाना है कि तुम मेरी रहमत की तरफ आओ तो फिर देखो, नज़ारा करो मेरी रहमत के फैज़ान का। अब तुम आओ ना, तुम भागो, तुम खिसको तो अपने को महरूम कर रहे हो। तो तुम रोज़ा रखो, तुम रमज़ान की कदर करो, तुम तरावी पढ़ो, तुम तिलावत करो, तुम अल्लाह की तरफ बढ़ो, अल्लाह ताला तुमसे प्यार करेगा, मोहब्बत करेगा, तुम्हें गोया अपनी रहमत की आगोश में ले लेगा। लेकिन पहले तुम बढ़ो तो, कुछ करो तो। ये बात अल्लाह की तरफ से क्योंकि उसूली तौर पर अता फरमाई गई है, यही बात उन नौजवानों से अल्लाह ताला की तरफ से फरमा दी गई कि बस हम तुम्हें हिदायत पर रखेंगे, तुम्हारी हिफाजत करेंगे। अब हो तो ये भी सकता था ना कि अल्लाह ताला उस बादशाह को मार देता, अल्लाह के बस में तो ये भी था, और अल्लाह के बस में ये भी था कि हुकूमत के खिलाफ बगावत हो जाती। लेकिन ये अल्लाह मियाँ ने वो सब चीज़ें छोड़ कर ये वाला रास्ता क्यों इख्तियार किया जो कमज़ोरी और मजबूरी वाला है? यहाँ समझना है ये अल्लाह का जो निज़ाम है, जो सुन्नतुल्लाह है, जो हिकमतुल्लाह है, जो अल्लाह की तरफ से फ़ैसले होते हैं। अल्लाह चाहता तो मक्के वालों को ऐसी कड़ी सज़ा देता जब उन्होंने नबी पाक का और बनी हाशिम का बाइकाट किया था कि वो ख़ुद तौबा करते और नबी के कदमों में झुक जाते, नहीं हुआ। 3 साल बाइकाट जारी रहा। नबी ताइफ जा रहे थे तो अल्लाह ताला चाहता तो ताइफ वालों के दिलों में ऐसी कदर व अज़मत पैदा कर देता कि हर जगह आओ भगत होती, तशरीफ़ लाइए हुजूर, हमारे घर आइए, हमारे घर आइए। ये अल्लाह कर सकता था, लेकिन अल्लाह ने अपने महबूब को उनके हवाले इस तरह किया कि वो गालियां बकते रहे और ढेले मारते रहे। अजब किस्सा है, सुन्नतुल्लाह की गहराइयाँ ऐसी हैं कि इंसान का दिमाग चकरा जाए। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वाक़ियात इसीलिए बयान किए हैं, हज़रत नूह के वाक़े से लेकर उनसे पहले हज़रत आदम से हज़रत नूह तक और हज़रत नूह से फिर आखिरी नबी तक वाक़ियात इसीलिए बयान किए हैं कि मकसद है लक़द काना फ़ी क़ससिहिम इबरतुल लिउलिल अलबाब। फरमाया गया कि ये वाक़ियात इसलिए बयान किए गए हैं कि तुम इबरत हासिल करो, सबक हासिल करो, समझो कि इन वाक़ियात में तुम्हारे लिए दर्स है। इसलिए हमारे जी में आता है कि अल्लाह ए अल्लाह ऐसी ज़ालिम हुकूमतों का ख़ात्मा कर दे। हम दुआ में भी कहते हैं और दिल में तमन्ना होती है कि अल्लाह वो मुजरिम, वो ज़ालिम जो रुकावट बनाए हक के रास्ते में, उसको हटा दे। लेकिन अल्लाह की तरफ से जो हिकमत है और जो सुन्नत है वो अपना काम कर रही होती है और हम उसके बारे में बिल्कुल नादान होते हैं। अल्लाह चाहता तो हज़रत याकूब के चहीते बेटे यूसुफ को इस तरह घर में पालता कि वो सारे भाइयों के महबूब भी होते और सबसे ज़्यादा महजूज होते और सबसे ज़्यादा नवाजे जाते। क्या मुश्किल था! लेकिन भाइयों के अंदर हसद का पैदा होना, साजिश करना, फिर अपने ऐसे भाई को ले जाकर कुएं में झोंक देना और उसके बाद फिर उसको बेच देना, गुलाम बनवा देना, ये सारा काम करना और अल्लाह की तरफ से ढील ढील, जुल्म के लिए ढील, जबर के लिए ढील, जाती के लिए ढील, वो चाहे भाई कर रहे हो या कोई कर रहा, और उसके बाद फिर वहाँ से मिस्र में ग़ुलाम बनाकर वो बेचा जा रहा है जिसको खुद अल्लाह कल नबी बनाएंगे।
इसलिए किसी के भी ज़ाहिरी हालात के नुकसानात को देखकर कोई तबसरा नहीं करना चाहिए और ये नहीं समझना चाहिए कि ये इन हालात में है तो अल्लाह नाराज़। हरगिज़ नहीं। सिर्फ और सिर्फ ईमान और अमल बुनियाद है। सिर्फ बुनियाद वो है, मेयार वो है। अगर वो है तो जितने भी मसाइब आए, जो कुछ कुर्बानियाँ देनी पड़े, ईमान और अमल साथ है अगर, तो इंशाअल्लाह फतेह अल्लाह अता फरमाएगा, आजमाइशों से गुजारेगा। और अल्लाह ने बड़े बड़े नबियों को आजमाइशों से गुजारा है और वाक़ियात उनके बयान किए हैं। तो यहाँ ये सात नौजवान जो हैं, इनको आजमाइश से गुजारा गया, लेकिन बहुत हल्की आजमाइश से। यानी इनके साथ तो ये मामला हुआ कि एक सुपर पावर, ऐसे समझिए कि आज अमेरिका के जो बाइडन को कोई ललकार के कहे तो तू क्या कर लेगा, तो जो चाहता है वो नहीं होने दिया जाएगा। अल्लाह के फजल से आज ईमान वाले तालिबान को अल्लाह ताला ने ये तौफीक दी है कि वो डंके की चोट पर उससे कह रहे हैं कि जो फैसला एक मर्तबा कर लिया गया और कतर में दोहा में जो फैसला हुआ है उसी पर कायम रहना पड़ेगा, और मई की पहली तारीख से अमेरिका को अपनी फौजें अफगानिस्तान से हटानी पड़ेंगी। ये इस मौकिफ़ की मजबूती की बात है कि अमेरिका जैसी सुपर पावर को हिला के रख दिया। 20 साल लड़ते रहे लड़ते रहे, तलबा मदरसे के तलबा, यहाँ तक के सुपर पावर को झुका दिया, घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया, और अपने दौरे हुकूमत की तरफ वापसी होने लगी और कदम बढ़ने लगे। और उसके बाद एक हुकूमत बदल गई, दूसरी हुकूमत आई जिसने कहा कि हम फैसला करेंगे अपनी आज़ादी के साथ। तो वही नौजवान है, मदरसे के वही तलबा जो अब असाज़ा बन गए हैं और बड़े ज़िम्मेदार बन गए हैं, उन्होंने अपने ईमान की बुनियाद पर, ज़ाहिर है कि ना अपने असलहा की बुनियाद पर वो ये बात कर सकते हैं और ना अपने माल की बुनियाद पर कर सकते हैं, वो अपने ईमान की बुनियाद पर उन्होंने खुल कर ये कह दिया कि जो तारीख तय पाई थी वही रहेगी। जो बाइडन का कहना था कि सितम्बर में, अब आप देखिए सुपर पावर कह रही कि सितंबर तक मोहलत दे दें, उन्होंने कहा कि नहीं, कोई मोहलत नहीं, आपको पहली मई से जाना पड़ेगा। यहाँ तक के अब अखीर में तुर्की में जो कॉन्फ्रेंस होने वाली है उससे पहले जो बाइडन ने ऐलान कर दिया कि ठीक है हम पहली मई से शुरू कर देंगे और सितंबर तक तमाम अपनी अफवाज बाहर निकाल लेंगे। नेटो ने कहा कि हम भी निकल जाएंगे, बरतानिया ने कहा कि हम भी बिल्कुल तैयार हैं, हमारे 700 फौजी हैं, हम भी निकालना शुरू कर देंगे। ये है ईमान की फतेह कैसे होती है, आज के दौर में अल्लाह दिखा रहा है। और ये जो दौर है ये ईसाई सदी का वो दौर है जो 250 ईस्वी के लगभग का है, और ये बताया गया कि जिसको दकियानूस हमारे यहाँ कहा गया या दकियस कहा गया, और उसी को इंग्लिश में देसियस या दकियस लिखा गया। इसकी वफ़ात हुई है 251 में। ये मुजरिम, ये जालिम, ये खबीस, ये कातिल, जिसने कितने ईसाइयों को मारा, और उसी दौर में ये नौजवान हक बात कहकर और जो एक दिन की मोहलत थी उसका इस्तेमाल करते हुए निकले। और अल्लाह ने, अब अल्लाह रहनुमाई कैसे कैसे फरमाता है, जिस वक्त यूसुफ़ को कुएं में डाला जा रहा था उस वक्त अल्लाह यूसुफ से कह रहा था कि यूसुफ घबराओ मत, एक दिन ऐसे ऐसा आएगा कि यही भाई तुम्हारे कदमों में होंगे। तो अल्लाह मियाँ जब इतनी ताकत आपके पास है तो कुएं में न जाने देते, उन लड़कों के हाथ तोड़ देते, लेकिन आप उन लड़कों ही के हाथों से इस यूसुफ को कुएं में डलवा रहे हैं और साथ साथ उसको बिशारत दे रहे हैं। अजब अंदाज है, अजब अतवार है हिकमत इलाही के, अजब हकायक और अजब दकायक और अजब असरार हैं। इसलिए जो वाकयात कुरान में बयान किए गए हैं, जो राज
बयान किए गए हैं, उनसे ही जो शख्स समझता है वही समझता है, जो उनसे नहीं समझता वो नहीं समझता। इसलिए जो लोग सिर्फ किताबें पढ़कर और अखबार पढ़कर जानना चाहते हैं कि क्या होना है और क्या करना चाहिए, ये लोग बड़े ही नादान होते हैं, कम इल्म होते हैं, छोटी अक्ल वाले होते हैं, मालूमात इनकी अधूरी होती हैं। और जो कुरान से रुजू करता है और हालात को समझने के लिए कुरान पाक की आयतों की सिलवटों के अंदर जाने की कोशिश करता है और अल्लाह ताला भी उसको बसीरत अता फरमाता है, तो फिर उसको ऐसे ऐसे मानी समझ में आते हैं कि सुनने वाला हैरान रह जाता है। बहरहाल ये नौजवान चले। अब एफिसस, आमतौर पर जो बात लिखी गई है कि एफिसस यानी तुर्की के इज़मीर शहर के करीब एक गार में ये लोग दाखिल हुए और कहा जाता है कि वो कैपिटल था, लेकिन एक दूसरी राय है कि उर्दुन, आज का जो उर्दुन है उसका जो शहर अम्मान है, उस शहर अम्मान के करीब 9-10 किलोमीटर की दूरी पर एक सहराई इलाके में एक पहाड़ी थी और है जिसमें वो गार था, और अल्लाह की तरफ से ये इल्हाम हुआ कि ये नौजवान वहाँ चले जाएं। एक ऐसे गार में अल्लाह की तरफ से भेजा जा रहा था जो बहुत गैर मारूफ था, यानी उधर लोगों का जाना नहीं होता था। तो जैसे बहुत सी सुनसान जगह होती हैं कि लोग आसपास रहते तो हैं लेकिन उस जगह तक नहीं जाना होता, मुद्दतें बीत जाती हैं, कोई उधर नहीं जाता। बस इसी तरह उस जगह का हाल था। ये गए और ये उस गार में पहुँचे और उसके बाद इन पर नींद तारी होना शुरू हुई और ये लेटते चले गए। अब ये जो लेट गए तो गार इतना बड़ा गार है कि उसमें इन सातों के लेटने की जगह निकल आई। और मैं तकरीबन 18-20 साल पहले उर्दुन गया था तो वहाँ तबलीग के एक अहम जिम्मेदार के साथ उस पहाड़ को देखने और गार को देखने के लिए जाना हुआ, और उसी के करीब जो मस्जिद है, जिस मस्जिद का यहाँ तذکرہ ہے, ظاہر ہے کہ اس دور میں جب مسجد کا لفظ بولا گیا تھا تو وہ مسجد عیسائیوں کی مسجد تھی, لیکن کیونکہ وہ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بندہ مانتے تھے اور نبی مانتے تھے اور اللہ کی وحدانیت کے قائل تھے, اس لیے ان کی مسجد ویسی نہیں تھی جیسے چرچز میں حضرت عیسیٰ کو سن آف گاڈ بنا دیا گیا ہے۔ تو جیسی ہماری مسجد ہوتی ہے ویسی ان کی مسجدیں بھی ہوا کرتی تھیں, اور جتنے بھی پیغمبر تھے سب سارے پیغمبر اپنی امت کے لیے جو بھی اللہ کا گھر بناتے تھے وہ ایسا ہی ہوتا تھا جیسے آج ہماری مسجد ہوتی ہے, اور آخری نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جس طرح مسجد کا نقشہ بنایا۔ تو یہ ایک عمل تھا جو چلا رہا تھا۔ تو بہرحال میرا وہاں جانا ہوا۔ مسجد کے امام صاحب بھی ماشاءاللہ بڑے تعلق والے نکلے اور پھر وہ لے گئے اور اس غار پر چڑھنے کے لیے تھوڑی زحمت ہوئی۔ پہاڑی پر چڑھنے کے بعد اس غار کے اندر داخل ہوئے تو اب جو قرآن میں نقشہ کھینچا گیا ہے کہ وہ غار ایسا ہے کہ اس میں جو شخص اندر چلا جائے گا, اس کے کمرہ نما جو جگہ ہے وہاں پہنچ جائے گا تو اس کو دھوپ نہیں لگے گی, یعنی دھوپ جس وقت نکلتی ہے اس وقت بھی وہ ان پر نہیں پڑتی ہے, وہ کترا کے نکل جاتی ہے۔ یعنی غار کا دہانہ ایسا ہے کہ اس دہانے پر سورج سامنے نہیں آ پاتا ہے, اس کا دہانہ اس دوسرے رخ پر ہے جو سورج کے طلوع کی جگہ ہے, پھر وہ درمیان میں پہنچتا ہے, پھر وہ جناب غروب ہوتا ہے۔ تو ان دونوں حالات میں, طلوع کی حالت ہو یا غروب کی حالت ہو, اس میں دھوپ ان تک نہیں پہنچتی ہے۔ ایک تو ان کا دہانہ ہے غار کا, اور ایک چھوٹا سا روشن دان سا بھی, وہ پہاڑی روشن دان بھی بنا ہوا ہے, تو اس سے ہوا تو آ رہی ہے, ہوا آ رہی ہے, اور ہوا کے آنے کی وجہ سے جو انسانی زندگی کی ضرورت ہے وہ پوری ہو رہی ہے, کیونکہ ان پر موت نہیں طاری کی گئی, نیند طاری کی گئی, اور وہ کروٹیں لے رہے ہیں جیسے ایک سونے والا کروٹ لیتا ہے, اور کروٹیں ضرورت ہوتی ہیں کیونکہ بالکل ایک ہی رخ پر اگر لیٹا رہے تو اس میں اس رخ پر اثر پڑ سکتا ہے۔ تو تاکہ
जिस तरह अंदर का निज़ाम, दौरान खून का निज़ाम, दिल की धड़कन का निज़ाम जारी वसारी है, वैसे ही जिस्म में भी एक हरकत बाकी रहे, बिल्कुल इंसान मुर्दा ना बन जाए। तो नींद की ये कैफियत जिसमें करवटें होती हैं, अल्लाह ने यहाँ ख़ास तौर पर ज़िक्र किया कि दाएं बाएं करवट हम उनको देते रहे, यानी उनके अंदर ये हिस जो एक सोने वाले में होती है, एक दबी हुई हिस होती है जिसकी बुनियाद पर वो करवटें लेता है, वो करवटें होती रही। और एक रात का मसला नहीं, एक दिन का मसला नहीं, एक हफ्ते का नहीं, एक महीने का नहीं, एक लंबी मुद्दत तक वो इसी हाल में पड़े रहे। और जो कुत्ता उनके साथ था हिफाजत के लिए, आमतौर पर सफ़रों में जब जाते थे काफ़िले तो कोई ना कोई कुत्ता शिकारी, या कम से कम इसलिए कि हिफाजत हो, रात में लेटें कहीं पर तो कुत्ता हिफाजत के लिए मौजूद रहे। तो ये जो कुत्ता था दहाने के बाहर एक चबूतरा सा, उस पर ये बैठा हुआ था। फरमाया गया कि ऐसा मंज़र था कि अगर कोई आदमी झांकने की कोशिश करता तो वो खौफ और दहशत से भागता, क्योंकि وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُود, यानी आप उनको देखते तो कहते कि भाई ये तो जग रहे हैं, ये तो जग रहे हैं, इनकी उनकी आंखें और उनकी जो हरकत है वो इस तरह की जो लगता है जग रहे, हालांकि वो सो रहे हैं। और कैफियत ऐसी अल्लाह की तरफ से हैबतनाक बना दी गई थी गार की फिजा कि अगर कोई कोशिश भी करता कि चलो ज़रा देखें झांके, तो उस पर ऐसा रोब तारी होता और ऐसी हैबत तारी होती कि वो करीब नहीं आ सकता था। तो ये उसकी कैफियत थी। और फिर अल्लाह ताला ने इसी तरह उनको महफूज रखा। हुकूमत ने जब ये देखा कि दूसरे दिन वो हाजिर नहीं हुए तो उनकी तलाश के लिए पुलिस को ऑर्डर हो गया, देखा जाए कहाँ ये लोग। अब छापे मारे गए, क्रैक डाउन घरों पर, महलों पर, गलियों में, पुलिस इस महल्ले में जा रही, उस महल्ले में जा रही, घरों में घुस रही, और जहाँ जहाँ मुतवक्के था कि बस ये तो इनका घर है और ये इनके पड़ोस का है, ये उनके रिश्तेदार का है, ये उनके चचा का है, ये उनके फला का है, वहाँ पहुँच पहुँच कर कहाँ है बोलो। अब जाहिर है कि उसमें उन लोगों को भी मारा जाता होगा जिनसे तहकीक की जा रही थी। तो तहकीक करते करते पुलिस नाकाम हो गई, इंटेलिजेंस का शोबा नाकाम हो गया, और वो वहाँ तक नहीं पहुँच सके, यानी उधर उनका जहन गया ही नहीं। उसको बिल्कुल ये समझा जाता था कि वो तो एक मतरूक बिल्कुल सहराई इलाका है जहाँ कोई इंसान न जाता है न बसता है, और वहाँ जाके बसेगा क्या, वो तो मरेगा। तो सूरत हाल ये है कि कोई अगर रहेगा तो ना खाना मिलेगा ना पानी मिलेगा, तो मरेगा ही वो। अब यहाँ तो अल्लाह ने ऐसी जगह उनको पहुँचवाया जहाँ ना उनको खाने की हाजत होनी थी, ना पीने की हाजत होनी थी, ना इस्तिंजे की हाजत होनी थी, उन पर नींद तारी कर दी। और नींद का भी ये भी देखिए, हम और आप रोज़ तजुर्बा करते हैं कि आप सो रहे हैं गहरी नींद तो आपको इस्तिंजा महसूस नहीं हो रहा है, लेकिन बेदार हुए तो लगा कि बहुत ज़ोर का इस्तिंजा लग रहा है और भागे। बेदारी के बाद ये एहसास हुआ, जब तक सोते रहे उस वक्त तक भी उसकी वो तकाजा जिस्म में मौजूद था, लेकिन उस तकाजे का उस तरह एहसास नहीं था। तो अब यहाँ पर एक गहरी नींद जो तारी की गई, ये कितनी मुद्दत तक तारी की गई, इसके बाब में जो तफसीलात मिलती हैं जो हमारे सामने आ सकी हैं उनसे तो ये मालूम होता है कि 195-96 साल की मुद्दत थी जो तारीख़ी तौर पर साबित हुई है। और जब ये माना जाएगा कि 195-96 साल की ये मुद्दत थी, तो अब कुरान पाक में जो 309 साल की मुद्दत का तज़किरा किया गया है, इसके बारे में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की रिवायत है, और उसको सामने रख कर और इसी तरह उसलूब बयान को सामने रख कर बाज़ मुफस्सरीन का यह कहना है कि 309 लोगों का बयान है, अल्लाह का नहीं। लोगों में किसी का कहना था कि 50 साल, किसी का 100 साल, किसी का इतना, किसी का उतना, तो अब उसी में कुछ लोगों का कहना था कि 300 साल हो गए, वज़दादू तिसा,
और मज़ीद बढ़ गए लोग 9 साल, यानी कुछ लोगों ने 309 कहा आकर, किसी ने 300 कहा, किसी ने 309 कहा। अब उसके बाद अल्लाह क्योंकि ये कह रहा है अल्लाहु अअलमु बिमा लबिसु, अल्लाह जानता है, जिसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला ने इशारे में नफ़ी कर दी कि ये जो तादादें बयान की जा रही हैं ये लोगों की ज़बानी बयान की जा रही हैं, असल ये नहीं है। अब असल क्या है वो कुरान में नहीं बयान किया गया है, लेकिन इस सिलसिले में जो सबसे ज़्यादा तफसील सामने आई है वो एक ईसाई पादरी है जेम्स सरू जी, इनके मवाइज और इनकी तकरीरें शाये हुई और ये अस्हाब कहफ की वफ़ात के चंद साल बाद 452 में ये पैदा हुए थे और 474 के लगभग उन्होंने अपनी ये तकरीरें और मवाइज मुरतब किए थे और इन मवाइज में वो इस पूरे वाक़े को बड़ी तफसील के साथ बयान करते हैं और यही सुरियानी रिवायत, सीरियन ज़बान की ये रिवायत है जो एक तरफ हमारे इब्तदाई दौर के मुफस्सरीन को पहुंची, जैसे इब्ने तरीर इब्ने जरीर तबरी ने इसको मुख्तलिफ सनदों के साथ अपनी तफसीर में नकल किया है, और दूसरी तरफ यही रिवायत यूरोप पहुंची जहां यूनानी और लातीनी ज़बानों में इसके तर्जमे और ख़ुलासे शाये हुए। तो गिबन ने, एक बड़ा मौर्रिख है ईसाई, गिबन ने अपनी किताब तारीख़ ज़वालो सुकूत दौलत रूम, डिक्लाइन एंड फॉल ऑफ द रोमन एम्पायर, एक ज़बरदस्त किताब है, बड़ी अजीब शान तारीख़ी और तज़ियाती किताब है, इस किताब के 33वें बाब में 7 स्लीपर्स, 7 सोने वालों के उनवान के तहत इन माखिस से इस क़िस्से का उन्होंने जो ख़ुलासा दिया है वह हमारे मुफस्सरीन के बयानात से बहुत मिलता जुलता है। मसलन जिस बादशाह के जुल्म से भागकर असहाब कहफ ग़ार में पना गुजिन हुए थे, हमारे मुफस्सरीन उसका नाम देते हैं दक्यूस या दक्यनूस, और गिबन कहता है कि वो कैसर दक्यूस था जिसने 249 से 251 तक सल्तनत रूम पर फरमारवाई की और मसीह अलैहिस्सलाम के पैरवों पर जुल्म सितम करने के मामले में जिसका अहद बहुत बदनाम है, और जिस शहर में ये वाकया पेश आया उसका नाम हमारे मुफस्सरीन एफिसस या एफसुस लिखते हैं और गिबन ने उसका नाम एफिसस लिखा है, जो एशियाई कोचक के मगरबी साहिल पर रूमियों का सबसे बड़ा शहर और मशहूर बंदरगाह था और जिसके खंडर आज मौजूदा तुर्की के शहर इज़मीर से 20-25 मील बजानी में जुनूब पाए जाते हैं। फिर जिस बादशाह के ज़माने में असहाब कहफ जागे उसका नाम हमारे मुफस्सरीन थियोडोसियस लिखते हैं और गिबन लिखता है कि उनके बेदार होने का जो वाक़या है वो कैसर थियोडोसियस सानी के ज़माने में पेश आया। तो हमारे यहाँ मुफस्सरीन ने भी थियोडोसियस लिखा है और गिबन और यूरोपी मौर्रिखीन भी उसको थियोडोसियस लिख रहे हैं, तो बड़ी मुताबकत नज़र आ रही है। इससे मालूम हुआ कि जिन इसराइली हज़रात के ज़रिए से मुफस्सरीन तक ये रिवायत पहुँची है उन्होंने सही तारीख़ी बुनियादों पर ये बात कही। बहरहाल तो ये कैसर थियोडोसियस जो है ये रूमी सल्तनत के ईसाइयत कबूल कर लेने के बाद 408 से 450 तक रूम का हुक्मरान रहा, और इस एतबार से वाक़ियात में मुवासलत सिर्फ यहीं तक नहीं है बल्कि 7 नौजवानों ने जिस नौजवान को खाना लाने के लिए भेजा उसका नाम हमारे यहाँ मुफस्सरीन ने यमलीखा लिखा है। यमलीखा असहाब कहफ के नामों की भी बड़ी बरकतें हैं और उसके नामों के बड़ी बड़ी तावीज़ें बनाई जाती हैं और क्या क्या अमल होता है। तो बहरहाल जो नौजवान सौदा लेने गए उनका नाम यमलीखा, और गिबन ने भी लिखा है यमलीखास, बिल्कुल वही यानी यमलीखा जैसे उन्होंने कहा और इंग्लिश में उसको जैमली खस कहा गया। तो इससे ये मालूम हुआ कि वाकया बिल्कुल सही तौर पर नकल हुआ है।
और किस्से की जो तफसीलात हैं दोनों रिवायतों में यकसा हैं, और उनका ख़ुलासा ये है कि कैसर डिक्यूज के ज़माने में जब मसीह अलैहिस्सलाम के पैरों पर सख्त जुल्म सितम हो रहे थे, ये सात नौजवान एक गार में जा बैठे, फिर कैसर थियोडोसियस की सल्तनत के 38वें साल यानी तकरीबन 445 या 446 में ये लोग बेदार हुए, जब पूरी रूमी सल्तनत हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की पैरों बन चुकी थी, और इस हिसाब से गार में उनके रहने की मुद्दत तकरीबन 196 साल बनती है। तो इतनी मुद्दत तक अल्लाह ताला ने उनको सुला के रखा और फिर उठाया। अब जो उठाया है और वो शख्स जो सौदा लेने गया है उसने जो सिक्का दिया तो 200 साल पहले का सिक्का, आप बाज़ार जाइए और जो मुग़ल हुकूमत थी बहादुर शाह जफ़र के ज़माने में जो सिक्का चलता था किसी अजायब घर से चुरा लाइए और वो सिक्का जाकर दीजिए किसी बड़े मॉल में, और ख़ास तौर पर कोई हिंदू की दुकान हो और वो पढ़ा लिखा हो उसको जाकर वो सिक्का दीजिए तो वो शहर आपका चेहरा देखता रह जाएगा, हैरत में पड़ेगा कि ये आदमी सनकी है, ये आदमी चोर है, ये आदमी क्या है, तरह तरह के ख्यालात आएंगे। और वहाँ भी यही हुआ बाज़ार में, एक ने दूसरे से कहा, तीसरे से, अरे यार देखते हो यार ये आदमी, इस आदमी को देख रहे हो ये लगता है कि पुराने ज़माने का आदमी चला आ रहा है, किस ज़माने का लिबास पहने हुए, अरे इसका चेहरा देखो है तो पुराने दौर का आदमी लग रहा है, सिक्का हिलाया पुराना, अब इसको कहीं से कोई ख़जाना मिल गया है, कोई दफीना मिल गया है, वहाँ से ये उठा के ले आया या कहीं से चोरी कर ली है, क्या किस्सा है। उसके बाद होते हुआते ज़रा देखो पुलिस को इत्तला करनी चाहिए कि क्या मसला है। ये जो नौजवान है इसने कहा कि भाई हमें तो रोटी चाहिए यार, हमको रोटी दो, उसके बाद फिर तुम अपनी बहसें करते रहना। लेकिन वहाँ ये हुआ कि नहीं साहब, हम इस तरह तो तुम्हें जाने नहीं देंगे, हम तो अब इसकी तहकीक करेंगे। अब उसकी तहकीक के लिए पुलिस आ गई और पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया, और उसके बाद फिर वहाँ उस वक्त जो अदालत थी उस अदालत में पेशी हुई, और अदालत में उसके साथ पूछताछ शुरू हो गई, और उसने कहा कि भाई हम लोग तो डेक्यूस की हुकूमत में फ़रार इख्तियार करके गार में चले गए थे। तो उन्होंने कहा, कहाँ की बात करता है, 200 साल पहले थी डेक्यूस की हुकूमत, आज हुकूमत जो है वो उसकी नहीं थियोडोसियस की हुकूमत है, और हुकूमत अब ये ईसाइयों की है, किस दौर की बात कर रहा है, ईसाइयों पर जुल्म का ज़माना ख़त्म हो गया। तो वो हैरान फटी फटी आँखों से वो देख रहा है, उसको महल्ला भी पहचान में नहीं आ रहा है, क्योंकि हर बिल्डिंग बदली हुई है, महल्ले बदल गए, गलियाँ बदल गईं, 200 साल तो बहुत होते हैं, आप देख रहे हैं हिंदुस्तान में 70 साल में, 50 साल में, 20 साल में क्या क्या तब्दीलियाँ हुई हैं। तो एक अजीब सी कैफियत, बहरहाल अदालत में जाना हुआ और वहाँ फिर तहकीक हुई, और फिर ज़बरदस्ती बयान लेने के लिए लिखने वालों ने लिखा कि उसको जो है कोड़े भी लगाए गए, कुछ देर जेल में भी रखा गया, लेकिन लोगों ने देखा कि भाई ये आदमी तो मासूम लगता है, गुनहगार और मुजरिम तो ये लगता नहीं है, इसलिए अब इसको ज़रा मजहबी पेशवा के पास ले जाया जाए। तो इत्तेफाक से जो हज़रत आरयूस थे, हज़रत आरयूस कहते हैं कि मौजूद थे, उनकी खिदमत में ले गए, तो एक बड़े बुज़ुर्ग अल्लाह वाले उनके घर में ये अल्लाह का बंदा जब पहुंचा तो उन्होंने इसको देखा, और उनकी साथ साथ जो बेटी थी, क्योंकि इसका फ़ोटो, यही शख्स जो आया था सौदा लेने, इसका फ़ोटो उसी घर में लगा हुआ था, और इस याद में लगा हुआ था कि ये सात नौजवान थे जिनमें इसकी सबसे ज़्यादा हैसियत थी, और ये लोग फिर कहीं छुप गए थे और उनका फिर पता नहीं है, तो उसका फ़ोटो घर में एक कमरे में लगा हुआ था, और घर वाले देखते थे, ख़ास तौर पर जो पादरी साहब की बेटी थी वो बड़ी ताज़ीम करती थी उस फ़ोटो की। अब लोग वहाँ हक्का बक्का कि ये चेहरा तो वैसा दिख रहा है, तो उस एक चेहरे का आदमी तो हो सकता है। तो अब उन्होंने उससे तहकीक करना शुरू की, और ये उसने ये कहा कि ये तो मेरा घर है, मैं यहाँ रहता था। तो उन लोगों ने कहा कि भाई ये घर तो हमने फलां से ख़रीदा है, आखिर
बहरहाल एक दो सिलसिलों से ये बात वाजे हुई कि ये घर किसी ज़माने में उसके पास था जिसका फ़ोटो घर में लगा हुआ है, और फिर वो फलां के हाथ आया, फिर फलां के हाथ आया, और जो पादरी साहब थे उन्होंने फिर किसी से वो मकान लिया। और फिर उसने जब उनसे कहा गया कि आपका घर है तो बताइए, तो उनका कि मुझे आप अगर मौका दीजिए नीचे हाल में जाने का तो मैं आपको बताता हूँ। तो अब उसके बाद पादरी साहब और बेटी उसके साथ नीचे हाल में गए। अब हाल में पहुँचने के बाद एक कमरा ऐसा था जो बंद था, उस पर एक लकड़ी की अलमारी लगी हुई थी। उसने कहा कि अलमारी हटाइए। तो उन्होंने कहा कि यहाँ क्या करेंगे आप? कहा कि नहीं, अलमारी आप हटाइए, इसके पीछे एक छोटी सी कोठरी है। उसके बाद वो अलमारी हटाई गई तो उस अल्लाह के बंदे ने एक जगह से एक चाबी उठाई जो बिल्कुल दबी छुपी थी, यानी उसको ऐसा कर दिया गया था कि वो दीवार ही मालूम होती थी। वहाँ से वो उठाई और उस दरवाज़ा खोला और उसके बाद अंदर गया, और जहाँ वो तमगा लगा हुआ था या वो तुगरा लगा हुआ था वो लेके बाहर आया और कहा कि ये मेरे कमरे से मिली हुई जगह है और इसके बारे में सिर्फ मैं ही जानता था और कोई नहीं जानता था। तो अब वो बिल्कुल हक्का बक्का थे, अब सिवाय तस्दीक के अब कोई रास्ता नहीं रह गया था। लेकिन उन्होंने कहा कि भाई आप कहते हैं कि गार में है तो हम लोग चलते हैं गार, ले चलिए हमको। तो वो पादरी साहब और बेटी दोनों को गार ले गए। गार में कहा कि पहले आप नीचे बैठिए, मैं अपने भाइयों से जाकर बात कर लूँ। और बहुत देर में फिर वो कुछ ना कुछ सौदा भी लेकर गए थे। अब अपने भाइयों से उन्होंने बात की और ये कहा कि बाहर पादरी साहब बैठे हैं और उनकी बेटी हैं, वो आप लोगों को देखना चाहती हैं, सिर्फ आप अपना मंजर दिखा दीजिए। तो वो लोग गार के दाहने से बाहर निकले और उन लोगों ने उनका नज़ारा किया, यानी हाँ ये गार में ये लोग हैं। उसके बाद फिर वो उनको ऊपर गार तक ले गए, गार के अंदर जाकर सारा मंजर दिखाया और ये हकीकत उनके सामने आया हूँ। अब उसके बाद भी शहर में जो शोर मचा है, जो ईसाइयों के दरमियान एक यादगार मनाने के तस्करे शुरू हुए और हंगामा हुआ, पूरा शहर इस बात के लिए टूट पड़ा कि हम सब लोग गार जाके देखेंगे और उनसे मिलेंगे, उनसे बरकत हासिल करेंगे। और फिर बादशाह सलामत ने बाकायदा वक्त तय किया उनसे कि हम लोग आएंगे, पूरा शहर आएगा, वो आपको सिर्फ देखना चाहता है। बहरहाल फिर वो वक्त आया कि पूरा शहर उमड़ पड़ा और बादशाह सलामत भी तशरीफ़ लाए और फिर वो गार तक पहुँचे और बस वो आखिरी मंजर था। उसके बाद गार में जो नौजवान थे उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि ए अल्लाह, बस हम तो तेरे लिए आए थे और हमें बस तू चाहिए, हमें हुकूमत नहीं चाहिए, हमें वजाहत नहीं चाहिए, हमें रियाकारी नहीं चाहिए, ए अल्लाह बस तू अब हमको उठा ले। उसके बाद वो लोग फिर इसी नीयत से लेटे और रूह कब्ज कर ली गई। अब वो लाशें थी, मंजर देखा जा चुका था और अब वो इंतकाल कर चुके थे। अब ये सारी बहस वहाँ पर बड़ी शिद्दत से उठी कि यहाँ पर एक यादगार, एक लाट तामीर की जाए। तो और जो दीनदार लोग थे, मजहबी लोग थे, उनका कि बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, मस्जिद तामीर की जाए इसी के करीब ताकि लोग आएँ, ज़्यारत करें, यहाँ ज़्यारत भी करें और मस्जिद में आकर नमाज़ पढ़ें, इसलिए हमें मस्जिद तामीर करना है। और हुकूमत चूँकि ईसाई हुकूमत थी और उनको तायीद फराहम हुई, इसलिए मस्जिद की तामीर हुई और उस गार की हिफाजत के लिए जो इंतज़ाम हुकूमत कर सकती थी वो इंतज़ाम किए गए। और उस वक्त की जो हुकूमत की ज़बान थी उसमें एक बड़ा कतबा तैयार किया गया जिसमें उनके नाम लिखे गए और उनकी तफसीलात लिखी गई, वो उस गार पर लगा दी गई। इसी को अर्रकीम कहा गया और अलकाफ वो गार हुआ जिस गार के साथ ये सारी तारीख वाबस्ता है। बाज़ बड़े अच्छे माहिरीन ने, ख़ासतौर पर ईरान के बड़े फ़नकारों ने पूरी फ़िल्म तैयार की है असाबे काफ पर, और बड़ी मौसर फिल्म है। मैं समझता हूँ कि वाक़ात को कुछ समझने के लिए और बहुत सी चीज़ों से वाकिफ़ होने के लिए ऐसी फिल्में अगर देखी जाएँ तो उस मालूमात में भी इजाफ़ा होता है और बहुत से हक़ायक़ सामने आते हैं। इसलिए वो एक बड़ी कामयाब फ़िल्म है, उसको देखना चाहिए। जैसे हज़रत यूसुफ़ पर भी एक फ़िल्म ईरान के
कुछ फनकारों ने तैयार की, बहुत कामयाब, बड़ी मौसर, बड़ी ताकतवर और बड़ी नुमाइंदा फिल्म। यानी मैंने उसको देखा, उसके 40 हिस्से बहुत तफसील के साथ उसको देखना पड़ा, इसलिए कि देखना है कि कुरान में जो बातें कही गईं उनके ख़िलाफ़ तो कोई बात नहीं है। तो मैंने देखा कहीं पर भी एक अदना सा इख्तलाफ नहीं है, और कुरान में जो बात कही गई है उसी को फिल्म में आया गया बड़े कमाल फ़न के साथ और बहुत मौसर अंदाज से। इसलिए मुसलमान नौजवानों को चाहिए कि इस तरह की जो अच्छी फिल्में तैयार की गई हैं उनको मालूमात के लिए भी और इबरत के लिए, इबरत के लिए देखा जाए। और जाहिर है कि बहुत कुछ इस इन मौजूआत पर तैयार किया गया है, और उसमें सही भी और गलत भी, सारे अंबिया पर फिल्में तैयार कर दी हैं, औलिया पर कर दी हैं, सहाबा पर कर दी हैं। अब तो एक कहना चाहिए कि ये मार्केट ऐसा है कि जो भरा हुआ है, हज़रत अबू बकर पर फिल्म है, हज़रत उमर पर है, हज़रत उस्मान पर है, हज़रत अली पर, हज़रत हुसैन पर तो बेताशा है, कहीं पर हज़रत हसन पर भी। तो ये सारा एक काम है जो एक टीम दुनिया भर में कर रही है, और अलग अलग टीमें भी इस काम को अंजाम दे रही हैं। लिहाजा लक़द काना फ़ी क़ससिहिम इबरतुल लिउलिल अलबाब, जो अल्लाह ने फरमाया कि इनके वाक़यात में इबरत का पहलू है, अगर इस इबरत के पहलू के लिए ये मालूमात हासिल की जाएँ और मनाज़िर देखे जाएँ, और फिर वही असर लिया जाए जो असर एक मुसलमान को, एक मोमिन को लेना चाहिए, तो मैं समझता हूँ कि ये भी तालीम और इबलाग का एक अच्छा ज़रिया है, और इससे जो निरी मालूमात हैं वो मुतहर्रिक और ज़िंदा नज़र आती हैं। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہمیں قرآن پاک کی برکات عطا فرما اللہ قرآن پاک کے الفاظ کو اور حروف کو اور زبر زیر پیش کو صحیح طور پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح قرآن پاک کی تلاوت کی اور جس طرح ان کو ترتیل کا حکم دیا گیا اور اس کی ترتیل فرمائی، اے اللہ ہم کو بھی نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے تلاوت کے نمونے کے مطابق تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو جس طرح آپ نے قرآن پڑھایا، قرآن سمجھایا، قرآن کے معنی بتائے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اور اپنے اہل بیت کو جس طرح قرآن سمجھایا، اے اللہ ہم کو بھی قرآن پاک کو اسی طرح سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ قرآن پاک کا فہم عطا فرما، قرآن پاک کے حقائق تک اترنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ قرآن پاک کے مطابق عمل نصیب فرماؤ، قرآن پاک کا ذوق عطا فرماؤ، قرآن پاک کی نشر و اشاعت کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ قرآن پاک کے دروس کے سلسلے کو مسجد مسجد قائم فرما، اور گھر گھر قرآن پاک کی مشعلیں جلا دے اور چراغ روشن فرما دے۔ اے اللہ اس قرآن پاک کو پوری انسانیت کی ہدایت کے لیے امت مسلمہ کو استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ دنیا کے تمام غیر مسلموں کو قرآن پاک کی طرف رجوع کرنے کی توفیق عطا فرما، اور امت مسلمہ کے افراد کو پوری دنیا انسانیت کے سامنے قرآن پاک کو پیش کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ قرآن پاک کی صداقتوں اور قرآن پاک کی حقانیت پر ایمان کامل نصیب فرما۔ اے اللہ وہ ایمان کے جو مشاہدے سے حاصل ہوتا ہے اور عین الیقین کی جو کیفیت پیدا ہوتی ہے، اے اللہ قرآن پاک کے استناد اور حجیت اور اس کے برہان اور حجت ہونے پر ایسا ہی
मुशाहदाती यकीन अता फ़रमा। ए अल्लाह कुरान पाक की हमको शिफा अता फ़रमा, बुशरा अता फ़रमा, रहमत अता फ़रमा, बरकत अता फ़रमा। ए अल्लाह इस कुरान पाक से हमें सदाबहार बना दे, हमारे मौसम को, हमारे वजूद को, हमारे इलाके को, हमारे घर को, हमारे माहौल को सदाबहार बना दे और समरबार बना दे। ए अल्लाह कुरान पाक, कुरान पाक के इत्र से मुअत्तर फरमा, कुरान पाक की हिदायत से मुहतदी फरमा, और कुरान पाक के उलूम की मारिफत अता फरमा, और कुरान पाक से मुनासबत अता फरमा, और कुरान पाक के ज़रिए ईमान की बशाशत अता फरमा, और हलावत अता फरमा, और हकीकत अता फरमा, और रसूख अता फरमा। ए अल्लाह महज अपने फजल व करम से हर गुमराही से हमारी हिफाजत फरमा, हर इनहराफ से, हर तहरीफ से, गलत तिलावत से, गलत फहम से, गलत माना से, गलत तफसीर से, गलत बयान से, गलत अमल से और गलत तरीक़े कार से हम सब की हिफाजत फरमा। अल्लाह अपने फजल व करम से हिदायत हमारे दिलों में पेवस्त फरमा। अल्लाह हिदायत की रोशनी से हमारे दिमागों को मुनव्वर फरमा। अल्लाह हिदायत के ज़रिए से हमारे बातिन को बुक़ाए नूर बना दे। अल्लाह अपने फजल व करम से इस कुरान पाक की बरकत अता फरमा, सूरह कहफ की ऐसी बरकत अता फरमा कि जो ताकत और जो कुव्वत और जो दिल की मजबूती साथ नौजवानों को अल्लाह तूने अता फरमाई थी एक जालिम हुकूमत के मुकाबले में, अल्लाह आज हमारे अंदर, हमारे नौजवानों में, हमारे बुजुर्गों में, हमारी नस्ल के अंदर वो ताकत पैदा फरमा दे कि वक्त की बड़ी से बड़ी ताकत से और हुकूमत से मुकाबला करने की उनमें हिम्मत पैदा हो। और अल्लाह जिस तरह आफियत के साथ एक गार में तूने उनको पनाह अता फरमा दी थी, हमें अपने फजल से अल्लाह हमें भी अपने किलों में, अपने मदरसों में, अपनी खानकाहों में, अपने इदारों में, अपने माहौल में, अपने महलों में, अपनी आबादियों में हिफाजत और हिमायत और दिफा और पनाह नसीब फरमा। और अल्लाह दावत दीन के लिए जो काम हम पर लाजिम व फ़र्ज़ है उसको भी अदा करने की हमें मुकम्मल तौर पर तौफीक अता फरमा। अल्लाह रमज़ान मुबारक का हर दिन हमारे लिए रोज़ ईद बना दे, और हर शब हमारे लिए रमज़ान की शब बरात बना दे, और अपने फ़ज़ल व करम से हमें इस रमज़ान मुबारक में तुमानियत और सकीनत की कैफियत अता फरमा, और अपने नेमतों को पहचानने और उनका शुक्र अदा करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह जिनका इंतकाल आज से पहले हो गया, जो भी अहले ईमान अहले इस्लाम तेरी बारगाह में हाजिर हो गए, उनकी मगफरत फरमा, उनके दर्जे बुलंद फरमा, उनके साथ आफ व करम का मामला फरमा। ए अल्लाह जिनकी ज़िंदगी का तूने फ़ैसला फ़रमाया, अल्लाह अपने फ़ज़ल से उनकी ज़िंदगी दीन के साथ वाबस्ता फरमा, आफ़ियत नसीब फरमा, राहत अता फरमा। अल्लाह जो हमें बीमार हैं उनको शिफाए कामिल व आजिल नसीब फरमा। अल्लाह हमारे बीमारों को, हमारे घर के बीमारों को और बाहर के बीमारों को, हर मोमिन बीमार को, हर इंसान बीमार को अल्लाह शिफा नसीब फरमा। अल्लाह हमें जो परेशान हाल है उनकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा, और हम सब की दुआओं को कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।